सुबह से बारिश हो रही है, अब चलेंगे घूमने। ठीक है। ठीक है, ऑफ रोडिंग करने नदी में हैं? ऑफ रोडिंग करने नहीं, ऑफ रोडिंग करने नहीं, ऐसे घूमने चलेंगे। घूमने कहाँ जाओगे? देखो पहाड़ पे जाने सकते, पहाड़ पे तो बिल्कुल भी देख नहीं है सब ऑफ दोनों पैरों को बांध दूंगी, ये भी छोड़ दे जाके दिखा बाहर। भाई तू जाके दिखाओ, आज मम्मी को देखते कैसे बांधती है। बांधोगे सच में बांधोगे अम्मी? काश हमारे 4 बच्चे और होते तो और भी देते ज्यादा कितना। देर नहीं हुई अभी। तो गाइस पहुंच गए आगरा फोर्ट, अब चलते हैं अंदर और दिखाते हैं आपको। गाइस ये तो बहुत ही प्यारा है ना।